Assalamu alaikum student. We are starting where we left, problem 4.5. Problem number 5 of chapter 4. And here you can see that let me admit people coming now. Now calculate the heat gain. अब ये गर्मियों का मौसम है, heat gain पूछा गया है. अब window facing south east at 32 degree north latitude. आप देख रहे हैं कि एक तो orientation बताया गया. Orientation में direction of north south east facing, चार directions को हम orientation कहते हैं. तो विंडो फेसिंग साउथ ईस्ट, ये तो बीच में साउथ और ईस्ट के बीच में जो डायरेक्शन है 45 डिग्री पे, उसको हम कहते हैं साउथ ईस्ट. तो विंडो फेसिंग साउथ ईस्ट और लैटिट्यूड यानी लोकेशन जमीन के ऊपर जो है 32 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड है और टाइम जो है 10 AM. और आपको पता है अमेरिका का प्रॉब्लम, अमेरिका की बुक है, तो अमेरिका के प्रॉब्लम से अमेरिका के शहरों के नाम में अमेरिका का टाइम है, तो वो सेंट्रल डे लाइट टाइम कहते हैं. अमेरिका में तीन किस्म के टाइम होते हैं. एक तो यूनिवर्सल टाइम है जिसको हम ग्रीनिच मीन टाइम कहते हैं, तो पूरी दुनिया में हमारे यहाँ भी है. हमारा टाइम ग्रीनिच मीन टाइम के 5 घंटे का फर्क है. लेकिन अमेरिका में जो अपने नेशनल टाइम है वो तीन है. एक कहलाता है ईस्टर्न टाइम, एक कहलाता है वेस्टर्न टाइम, एक कहलाता है सेंट्रल टाइम. ईस्टर्न टाइम एक्चुअली जो अटलांटिक ओशन के साथ जो रियासतें लगती हैं, जो बीच लगता है, उसको वो लोग ईस्टर्न टाइम कहते हैं. और वेस्ट की तरफ यानी पैसिफिक सी के साथ जो रियासतें लगती हैं, स्टेट्स लगती हैं, उनको वो पैसिफिक टाइम भी कहते हैं. और उसके बीच में, ईस्ट और वेस्ट के बीच में जो सेंट्रल लाइन है, उसको वो लोग जनाब सेंट्रल टाइम कहते हैं. तो ये चूंकि रियासत जो भी है, जिस जगह का नाम है, वो जो है उसमें सेंट्रल में पड़ती है, इसलिए उसका टाइम सेंट्रल कहलाएगा. तो जो भी टाइम है बहरहाल आपको ईस्ट और वेस्ट वगैरह पाकिस्तानी टाइम दिया जाएगा, ये अमेरिकी है, ये भी आपको मालूम होना चाहिए. और दिन मालूम होना चाहिए, 21 अगस्त, और टाइम बता दिया 10 बजे. तो आपने कूलिंग लोड कैलकुलेट करना है सोलर की वजह से. विंडो इज रेगुलर डबल ग्लास, रेगुलर इसलिए कहा कि टिंटेड नहीं है, नॉर्मल ग्लास है लेकिन डबल ग्लास है. और 13 मिलीमीटर एयर गैप है बिटवीन टू ग्लासेस. The glass and inside drapery, अंदर जो कर्टन वगैरह उसको inside drapery कहते हैं, have a combined shading coefficient of 0.45. एक तो ग्लास का अपना शेडिंग कोएफिशिएंट होता है कि वो कितना ट्रांसपेरेंट है, कितना टिंटेड है, कितना कलर्ड है, और कितने उसका बाहर कोई छज्जा वगैरह लगा हुआ, ओवरहैंग लगा हुआ, शेड लगा हुआ. वो कर्टन की वजह से भी अंदर सारा सूरज नहीं जा पा रहा, कर्टन अंदर लगा हुआ, तो उसका कंबाइंड इफेक्ट शेडिंग कोएफिशिएंट यानी कि कितनी सोलर हीट अंदर एब्जॉर्ब होती है, अंदर कमरे के अंदर जाती है, वो उसको टोटल का 0.45% अंदर जाती है. तो 45%, तो 0.4 कहलाएगा 45 शेडिंग कोएफिशिएंट. नाउ द इंडोर डिजाइन टेम्परेचर, ये स्टैंडर्ड है, गर्मियों में 25 डिग्री पूरी दुनिया में रखा जाता है. एंड आउटडोर टेम्परेचर जो लोकेशन पे डिपेंड करता है वो 37 है. नाउ विंडो डायमेंशन दी हुई है 2 and 1.5. तो आपसे सिर्फ एक विंडो के बारे में पूछा गया, इसमें कितनी हीट ट्रांसफर होगी. तो दो किस्म की हीट ट्रांसफर होती है विंडो में से, क्योंकि ट्रांसपेरेंट है. तो एक तो हो गई सोलर हीट गेन प्लस ट्रांसफर हीट गेन. ट्रांसपेरेंट होने के बावजूद वो एक दीवार भी है, एक पार्टीशन भी है, तो बाहर टेम्परेचर कुछ और है, अंदर कुछ और है. तो बाहर का टेम्परेचर उन्होंने डिजाइन टेम्परेचर दिया हुआ है, जो कि यहाँ है 37 बाहर का टेम्परेचर है, इंडोर टेम्परेचर 25 है. तो ये जनाब 12 डिग्री का तो वैसे ही टेम्परेचर डिफरेंस है, चाहे सूरज हो या ना हो. तो इसकी वजह से भी हीट ट्रांसफर हो, तो Q इज इक्वल टू U है डेल्टा T, इसका अलग से लगेगा, प्लस सोलर हीट गेन फैक्टर मल्टीप्लाइड बाई एरिया मल्टीप्लाइड बाई शेडिंग कोएफिशिएंट अलग से लगेगा. तो ये फार्मूला है ट्रांसमिशन लोड का, U है डेल्टा T, TO माइनस TI. और ये जो है ना Q टोटल U की वैल्यू कैलकुलेट कर ली गई है. और ये अंदर प्रॉब्लम में दी हुई है, नहीं ये प्रॉब्लम नहीं दी आपको. ये गिलास है, वॉल नहीं है. तो गिलास के टेबल में से जाकर ये देखिए विंडो एरिया ये कैलकुलेट कर लिया. टेबल 4.4 में से डबल गिलास की वैल्यू दी हुई है 3.5 वाट पर मीटर स्क्वायर केल्विन.
और क्यू टोटल यहाँ से यू एट एल टी निकाल दिया और इसमें आ गया 126 वाट। ये तो हो गया ट्रांसफर लोड, सिर्फ आउटडोर इंडोर टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से हीट ट्रांसफर हुआ, लेकिन सूरज की वजह से कितना हुआ उसको हम सोलर गेन कहते हैं। तो सोलर हीट गेन फैक्टर जो है वो भी एक टेबल से आएगा, वो टेबल 410 है और 32, उसमें दो किस्म के लेटीट्यूड जो है 32 डिग्री नॉर्थ और 40 डिग्री नॉर्थ। इस प्रॉब्लम में 32 है, तो आपके पास टेबल सिर्फ 32 और 40 का इत्तेफाक से 32 अवेलेबल है। तो हम भी आपको अगर प्रॉब्लम देंगे तो उसी टेबल वाला देंगे ताकि वो टेबल यूज कर सकें आप। 32, 40 और हमारा हम कह दी नहीं 37 नॉट है, फिर यू कैन नॉट फाइंड द टेबल। सो बहरहाल इन्होंने वही प्रॉब्लम, मकसद आपको सिखाना है तरीक़ेकार, टेबल और डेटा कहीं से भी मिल सकता है। तो सोलर हीट गेन फैक्टर मैक्सिमम मल्टीप्लाइड बाई SC शेडिंग कोएफिशिएंट मल्टीप्लाइड बाई CLF, ये दो किस्म के कोएफिशिएंट लगते हैं इसमें सोलर लोड में, शेडिंग कोएफिशिएंट और CLF, और मैक्सिमम हीट गेन फैक्टर टेबल से आ जाएगा। ये प्रॉब्लम में दिया SC। CLF के लिए अगेन एक टेबल यूज करना पड़ेगा और एरिया आपको दिया हुआ है कि विंडो का साइज दिया तो उससे एरिया कैलकुलेट हो जाएगा। अब वो कह रहा है कि टेबल 410 में 32 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड फेसिंग, अब नॉर्थ लैटिट्यूड में जाएंगे तो फेसिंग बताएगा ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ ईस्ट ये वगैरह, तो ये फेसिंग साउथ ईस्ट है, तो साउथ ईस्ट वाले कॉलम में आप मैक्सिमम SH GF देख लेंगे 580 वाट पर मीटर स्क्वायर। लेकिन एक और टेबल है जिसमें CLF दिया, उसका नंबर है 412। टेबल 412 में आप देखेंगे वहां भी फेसिंग होगी कि कौन सी वॉल का आप करना चाहते हैं, तो साउथ ईस्ट देखेंगे उसके टेबल में, और टाइम प्रॉब्लम में दिया सुबह 10 बजे, तो ये CLF होगा 0.79। तो शेडिंग कोएफिशिएंट दिया प्रॉब्लम में 0.45। सोलर गेन इज इक्वल टू ये मैक्सिमम सोलर हीट गेन फैक्टर मल्टीप्लाइड बाई शेडिंग कोएफिशिएंट मल्टीप्लाइड बाई CLF मल्टीप्लाइड बाई एरिया। तो दिस इज हाउ वी कैलकुलेट। तो इसमें से होगा 618 आंसर आएगा आपका। हीट गेन ट्रांसफर लोड जो है हीट गेन सोलर जो है 618 है, और बगैर सोलर के सिर्फ ट्रांसफर लोड 126 है। तो टोटल हीट गेन एक्चुअली ट्रांसफर लोड प्लस सोलर हीट गेन, तो ये हो गया 740 दोनों को ऐड कर दिया, टोटल हीट गेन यार। अब आगे प्रॉब्लम एक और 6 नंबर। तो 6 नंबर कहता है जनाब विंडो इज सेम एज प्रॉब्लम 4-5। अब उसमें ओवरहैंग भी है, उस विंडो में एक ओवरहैंग भी है, और उस ओवरहैंग को आधा मीटर 0.5 मीटर ओवरहैंग कहते हैं छज्जे को, शेड खिड़कियों के ऊपर कंक्रीट की एक वो हॉरिजॉन्टल स्लैब लगाती जाती है, उसको ओवरहैंग कहते हैं। हाउ फार विल द शेडो एक्सटेंड डाउनवर्ड। तो आपसे शेडो कैलकुलेट करने की बात की गई है ताकि आप टोटल एरिया में से उसको माइनस करके उसकी कैलकुलेशन कर सकें, लेकिन यहाँ आपसे सिर्फ शेडो कैलकुलेट करनी है। एक 100 एग्जाम्पल में भी आ चुका है। फिगर 4.5 में इसका फॉर्मूला ये है y इक्वल टू d10 बीटा अपन cos गामा। बीटा और गामा की डेफिनेशन और टेबल वगैरह में सब दी हुई है उसकी वैल्यू। तो डिस्टेंस d, ये डिस्टेंस d वो है जो ओवरहैंग है, ओवरहैंग का कितना बाहर निकला हुआ दीवार से, तो वो 0.5 मीटर प्रॉब्लम में दिया हुआ है। तो टेबल में जाकर आप 32 डिग्री नॉर्थ पर जाएंगे 10 AM के और अगस्त की तारीख में, तो अब आप देखेंगे कि बीटा की वैल्यू आपको मिलेगी, बीटा और फाई की वैल्यू टेबल से मिल जाएगी। गामा की वैल्यू इस फॉर्मूले से आप निकालेंगे फाई और गामा, फाई माइनस, चूंकि ये साउथ ईस्ट है और साई इज इक्वल टू 45। साई एजिमथ एंगल को कहते हैं, जो ना उसकी डिटेल वहां दी हुई है, हमारे स्कोप में नहीं है, ये हम नहीं पढ़ा रहे आपको, लेकिन ये एक साई टेबल में एक एंगल है, इसको एजिमथ एंगल कहते हैं। तो फाई माइनस साई, तो ये हो जाएगा गामा 60 माइनस 45। तो इससे आपने वाई कैलकुलेट, वाई वो है कि कितनी दूर तक, यानी कि खिड़की के टॉप से लेकर नीचे की तक उस छज्जे का यानी उस शेड का या उस ओवरहैंग का साया कितने नीचे तक पड़ेगा, वो है 0.77 मीटर। उसके बाद जनाब कंप्यूट द इंस्टेंटेनियस हीट गेन for the window in problem 4.5 with external shade in problem 4.6 solution। अब वहां तो आपसे शेड कैलकुलेट करने के लिए कहा था, अब करें इस प्रॉब्लम का आप जनाब वो भी कैलकुलेट करें हीट ट्रांसफर। तो हीट एंड सोलर हीट ट्रांसफर, हीट गेन सोलर प्लस जो है ना, जो भी सोलर प्लस ट्रांसफर। तो एरिया
टोटल ये है, उसमें से ये तो विंडो का टोटल एरिया, उसमें से कुछ शेड वाला एरिया माइनस करेंगे। तो ये आपने टोटल एरिया में से शेड वाला एरिया माइनस करेंगे तो आपको टोटल एरिया पहले कैलकुलेट करेंगे। तो ट्रांसफर लोड में टोटल एरिया यूज होगा, चाहे वो शेड है या नहीं है। इसलिए पहले ट्रांसमिशन लोड के लिए यू ए डेल्टा टी में पूरा एरिया आएगा, लेकिन सोलर लोड के लिए आपको नॉन शेडेड एरिया यानी डायरेक्ट सनलिट एरिया आएगा, वो आप माइनस करेंगे शेड वाला। तो ना सोलर हीट गेन फैक्टर इज इक्वल टू SC/CLF मल्टीप्लाइड बाई ए। तो ये जो ए है, ए एक्चुअली ये आपने कैलकुलेट करना है वो माइनस करके। तो अब जो है टोटल हीट गेन इज इक्वल टू ट्रांसफर हीट गेन प्लस सोलर हीट गेन, 126 प्लस 300 437। नाउ प्रॉब्लम 8 में कह रहे हैं, मेरे ख्याल में काफी लेंथी है और आखिरी है, नहीं 9 है और 10 नहीं है, मगर देखते हैं कितना हम कवर कर रहे हैं। तो उसके बाद ये बाकी चीजें आप देख लीजिएगा। इसी तरह का है, मैं एक और चीज आपको दिखाना चाहता हूँ, टाइम खत्म ना हो जाए, अभी तो बहुत टाइम है, थोड़ा सा टाइम है, कितना है, 10-15 मिनट। तो सॉरी, इसको हम जो है ना शेयर करते हैं दूसरा। ये है जनाब एग्जाम्पल, हाँ चैप्टर 5 की एक एग्जाम्पल है। ये चैप्टर 4 का प्रॉब्लम देख लीजिए, चैप्टर 5 की एग्जाम्पल मैंने कहा था ये आपका कूलिंग लोड कैलकुलेशन चैप्टर 3 में जो आपने साइक्रोमेट्री पढ़ी है वहां से वो भी कवर करता है। और चैप्टर 4 जो अभी आपने सोलर और ट्रांसफर लोड वगैरह देखा है, वेंटिलेशन लोड देखा है, ये भी कवर करता है। और चैप्टर 5 जिसमें आपको लोड रेशियो लाइन कैलकुलेट करनी पड़ती है, यानी कि क्यू सेंसिबल और क्यू टोटल कैलकुलेट करना पड़ता है, और वॉल्यूम फ्लो रेट ऑफ एयर कैलकुलेट करनी पड़ती है, और क्यू सेंसिबल डिवाइड बाई क्यू टोटल की रेशियो, जिसको हम सेंसिबल हीट रेशियो भी कहते हैं, और इसी को लोड रेशियो, उसकी मदद से जो साइक्रोमेट्रिक चार्ट पर एक लाइन ड्रॉ करनी पड़ती है, उस प्रोसेस के पैरेलल उसको हम कहते हैं लोड रेशियो लाइन। तो ये उससे मुतालिक एक सॉल्व एग्जांपल है। तो ये कहा गया कि जनाब सेंसिबल लेटेंट हीट गेन्स आर सर्व्ड बाय सिंगल जोन एयर कंडीशनर 65 है, यानी आपको QS और QL दोनों दे दिए गए। ये सॉल्व नहीं करना आपको, क्योंकि यहाँ मकसद आपको क्या है, आपसे रिक्वायर्ड क्या है, एयर कंडीशन इंटरिंग एट द कॉइल। तो कॉइल के अंदर, एयर कंडीशनर के अंदर जो एयर इंटर होगी उसकी कंडीशन मालूम है, नहीं उसका टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, एंथैल्पी वगैरह मालूम करनी है। और दूसरा क्या मालूम करना है कि आपको एयर कंडीशंस लीविंग द कॉइल, ठीक है, एंड रिक्वायर्ड टेम्परेचर ऑफ सप्लाई चिल्ड वाटर। अब देखिए उसमें चिल्ड वाटर इंटर हो रहा है, चिल्ड वाटर लीव कर रहा है, तो आपको ड्यू पॉइंट भी मालूम करना है, और आपको लोड रेशियो लाइन मालूम जब तक नहीं होगी, उसकी स्लोप मालूम नहीं होगी, QS/QT मालूम नहीं होगा, आप इसको फाइंड आउट नहीं कर सकते। तो उसकी प्रैक्टिस करने के लिए जरूरी है। ये बहुत ही सवाल है और बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है, बहुत ही नॉलेजेबल सवाल है। जो इस सवाल को समझ के करेगा वो एक बनेगा। नॉइस प्लीज, क्लोज योर माइक, म्यूट योर माइक्स प्लीज। नाउ द लीविंग द कॉइल कंडीशन मालूम करनी, और सप्लाई चिल्ड वाटर का टेम्परेचर आपको मालूम दिया हुआ है एक टेबल में, और उसमें से सिलेक्ट करना है कि कौन सा फिट करता है, कौन सी चिल्ड वाटर। ये वो चीज है जो असल इंजीनियर का काम फील्ड में होता है। कूलिंग कैपेसिटी भी कॉइल की मालूम करनी, आपने कैलकुलेशन कर ली, सब कुछ कर लिया, अब आपको एयर कंडीशनर सिलेक्ट करना है। एयर कंडीशनर सिलेक्ट नहीं कर सकते जब तक मैन्युफैक्चरर कैटलॉग आपके पास ना हो, और मैन्युफैक्चरर कैटलॉग में इस तरह के टेबल होते हैं जो इस प्रॉब्लम में, इस तरह का एक टेबल होगा कि इस कॉइल में इंटरिंग कंडीशन कौन सी है, लीविंग कंडीशन कौन सी, ड्राई बल्ब टेम्परेचर क्या है, वेट बल्ब क्या है, चिल्ड वाटर का टेम्परेचर इंटरिंग क्या है। तो ये चीजें मालूम होती हैं, तो फिर आप सिलेक्ट करते हैं कि आपकी जो लोड रेशियो लाइन है, जो कि ये बनती है रूम टेम्परेचर से यहाँ तक सैचुरेशन लाइन तक जो लाइन आती है, उसकी जो स्लोप है दैट इज कॉल्ड लोड रेशियो लाइन, यानी सेंसिबल हीट रेशियो SRH। इस लाइन को लाइन कहते हैं, लेकिन इसकी जो स्लोप है वो सेंसिबल हीट रेशियो से पता चलती है, QS/Q टोटल। तो उसकी मदद से फिर यहाँ एक आप देखेंगे साइक्रोमेट्रिक टेबल चार्ट जो है अशरे वाला, उसमें या एक दूसरा चार्ट है जो ट्रेन वाला, ट्रेन कंपनी वाला, उसमें यहाँ दिया हुआ है लोड रेशियो लाइन का पॉइंट।
उससे टच करके आप फिर इस रेफरेंस लाइन से लाइन ड्रा करेंगे, उस लाइन के पैरेलल एक लाइन यहाँ रूम स्पेस कंडीशन से ड्रा करेंगे। तो बाज़ औक़ात ये जो रूम कंडीशन है स्टैंडर्ड वही रेफरेंस लाइन होती है, तो आप उसको रेफरेंस लाइन से जोड़ करके सीधा यहाँ सैचुरेशन लाइन तक ज्वाइन करेंगे तो ये लाइन बन जाएगी। जब ये लाइन बन जाएगी, इसमें आपको इसी में आपको ये भी तरीका सिखाया गया कि जो कि आपको चैप्टर 3 में मैंने बताया था कि एडियाबैटिक मिक्सिंग और प्रोसेस दिखाया गया था कि इनलेट आउटलेट कंडीशन कैसे कैलकुलेट करते हैं। ये आउटडोर एयर है, 0.1 इंडोर एयर है, 0.2 आउटडोर एयर, दोनों के फिक्स होने से 0.3 बनता है। और इसकी रेशो आपको अगर मालूम है जो कि इस प्रॉब्लम में दी गई है कि कितने परसेंट ये दिया हुआ है कहीं, ये 1 to 4 प्रोपोर्शन, ये प्रोपोर्शन है, ये रेशो नहीं है, ये 1/4 नहीं है। 1/4 कितना होता है 25%। तो 1 to 4 इसका मतलब टोटल अगर 5 हिस्से हैं उसमें एक हिस्सा जो है आउटडोर रूम एयर, सॉरी एक हिस्सा आउटडोर एयर है और 4 हिस्से इंडोर एयर है। इन दोनों को मिलाने से 5 हिस्से बनते हैं। तो ये 1.5 जो है ना आउटडोर एयर होगी, 1.5 होता है 20%, 1.5 होता है 0.2 और दिस इज 20%, इट इज नॉट 25%। 1/4 तो 25% है। लेकिन ये जो कॉलन है, ये दो नुक्ते वर्टिकल जो दिए है इसको कॉलन कहते हैं, ये प्रोपोर्शन को शो करते हैं। अलजेब्रा में आपने पढ़ा होगा रेशो प्रोपोर्शन, तो ये वो है। तो 1:4 इसको हम पढ़ते हैं 1 to 4। तो 1 to 4 प्रोपोर्शन है, इसका मतलब टोटल 5 हिस्से हैं, 5 में से एक हिस्सा निकालो तो 25% बनता है। तो इस तरीके से अगर सॉरी 20%, 1/5 20% बनता है। तो जब 20% आउटडोर एयर है तो टोटल 100 है, तो 100 में से 20 निकालो तो 80% जो ना रीसर्कुलेशन एयर होगी। तो रिटर्न एयर 80% होगी और आउटडोर एयर 20% होगी। लेकिन लिखा चल जाएगा 1 to 4, लेकिन बाद जगह लिखा जाता है कि 1/4 या 20% या 80%, ये और 20% वो अलग बात है। लेकिन यहाँ जो दिया हुआ है इससे आपको ये समझना है कि मकसद क्या है इसका। इसका मकसद ये कि 1:4 का मतलब ये कि टोटल 5 हिस्से हैं, 5 में से एक हिस्सा जो है ना 1/5 हिस्सा जो है ना आउटडोर एयर का है, तो इसका मतलब 20% आउटडोर एयर है, 80% इंडोर एयर है। ये आपको कंक्लूजन जबानी आ जाना चाहिए। दूसरा, इंडोर टेम्परेचर 25 दिया हुआ है, सॉरी ड्राई बल्ब टेम्परेचर आउटडोर 35 दिया हुआ है, वेट बल्ब 25 दिया हुआ है। कोई भी दो कंडीशन मालूम हो तो यू कैन लोकेट आउटडोर एयर टेम्परेचर एनी पॉइंट 2 can be pointed out. So on the साइक्रोमेट्रिक चार्ट ये 0.2 को कैलकुलेट करने का तरीका ये है कि ये 25 डिग्री वेट बल्ब टेम्परेचर है, 35 ये आप देख रहे हैं नीचे ड्राई बल्ब टेम्परेचर 35, ये 35 है और यूं हॉरिजॉन्टल स्लैंटेड लाइन है। तो वो वेट बल्ब वो जो यहाँ तक जाती है सेचुरेशन लाइन तक, उसका एक पोर्शन दिखाया गया आउटडोर ये 25 डिग्री का, ये यहाँ तक जाता है। तो ये 35 को वर्टिकली आप ले जाके जहाँ 25 डिग्री वाला वेट बल्ब कट करेगा, दैट इज 0.2। तो आपको 2 पॉइंट दिए होंगे। इसके बजाय आपको W दिया हुआ है तो आप यहाँ से W कैलकुलेट कर लेंगे तो 35 डिग्री W। अगर एंथैल्पी दी है तो एंथैल्पी की लाइन भी यूं आती है। तो जो भी 2 पॉइंट दिए हों तो 2 की मदद से आप ये पॉइंट निकाल सकते हैं। तो ये आपने पेंसिल से निशान लगा के आपने इसको एक्चुअल प्रिंट आउट हार्ड कॉपी के ऊपर आपको सॉफ्ट पेंसिल से इसको मार्क कर देना। उसके बाद ये तो इंडोर दिया हुआ है 25 डिग्री 50% रिलेटिव ह्यूमिडिटी, इसको मार्कआउट कर देना। इन दोनों को स्केल से पेंसिल से स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना, 1 2 फुट्टा देकर, हाथ से लूज, हाथ से टेढ़ा मेढ़ा नहीं, फुट्टे के साथ, स्केल के साथ, रूलर के साथ इसको आपने इसको ज्वाइन कर देना है। अब ये 0.3 इसी से आएगा जो ऊपर रेशो दी होगी, यानी ये जो लाइन है फिजिकली 1 से लेकर 2 तक, इसके 5 हिस्से करने होंगे बराबर बराबर, ज्योमेट्रिकली 5 हिस्से बराबर करेंगे। तो एक हिस्सा यहाँ से इस वाली उस साइड से नहीं, इस वाली साइड से, ऑपोजिट साइड से। आउटडोर एयर का कंडीशन ये है, लेकिन रूम की कंडीशन ये है, लेकिन 5वां हिस्सा फिर यहाँ पड़ेगा, उधर नहीं पड़ेगा। तो यहाँ से यहाँ तक 1-3 जो है ये 5वां हिस्सा इस लाइन का, इसका मतलब 1:5 वाली रेशो मेंटेन हो रही है। तो ये वाला हिस्सा है 2 से लेकर 3 तक या 3 से लेकर 2 तक, ये शो करता है कि इंडोर एयर की इतनी क्वांटिटी होगी रेशो, और आउट ये 1 और 3 तक का जो डिस्टेंस है फिजिकली डिस्टेंस जो है ये शो करता है कि ये 1/5 जो है ना टोटल का आउटडोर एयर है। तो इससे आपने 0.3 उस रेशियो जो ऊपर दी हुई थी 1 to 4 वो प्रोपोर्शन, उसकी मदद से 0.3 आपने लोकेट कर लिया। तो 1 और 2 आपको पहले लोकेट कर लिया, उसके बाद 3 लोकेट कर लिया। अब QS दिया हुआ है प्रॉब्लम में और QL भी दिया हुआ, उसकी मदद से आपको ये लाइन करनी है। वो कैसे करनी है वो ये है
कि आपने 0.3 की एंथैल्पी 0.3 की जब आपने लोकेट कर लिया तो उसी चार्ट पे आप ये एंथैल्पी पढ़ लें और डब्ल्यू पढ़ लें, ह्यूमिडिटी रेशो W3। और ये वो कैसे आएगा, चूंकि वो मिक्सचर है आउटडोर इंडोर का। आउटडोर की एंथैल्पी ये आ रही है 47, इंडोर की एंथैल्पी सॉरी आउटडोर की एंथैल्पी 76 आ रही है, इंडोर की एंथैल्पी 47। तो आउटडोर का जो परसेंटेज उससे मल्टीप्लाई करेंगे 0.8 से और डेसिमल में, और ये जो आउटडोर कंडीशन है 76 को 0.2 से मल्टीप्लाई करेंगे, इन दोनों को सम करेंगे तो 53। कोई भी इसकी जगह T3 करना हो, इसकी तरह W3 करना हो तो यही फॉर्मूला होगा। यहाँ फर्क है कि H की जगह यहाँ W आ जाएगा, यहाँ W2 आ जाएगा, यहाँ W3 आ जाएगा, 0.8 0.2 अपनी जगह रहेगा। अब T3 मालूम करना है तो इसी तरह यहाँ इस जगह जो है ना ये T2 आ जाएगा, उस जगह T1 आ जाएगा। So this is how this is how we calculate properties of mixing point, यानी आउटडोर एयर और इंडोर एयर जहां मिक्स होती है। इस मिक्सिंग पॉइंट को हम एक और नाम भी देते हैं, कहते हैं ऑन कॉइल कंडीशन या इंटरिंग कॉइल। ये लिखा हुआ इंटरिंग कॉइल। ये वो कंडीशन है जहां से आउटडोर एयर इंडोर एयर मिक्स होके फैन उसको सक कर लेता है इनसाइड द कूलिंग कॉइल, और दैट इज कॉल्ड एज ऑन कॉइल कंडीशन और इंटरिंग कॉइल कंडीशन। तो जब आपको 1, 2, 3 पॉइंट मालूम हो गए तो अब आपको सेंसिबल हीट रेशियो, जो इसको लोड रेशियो लाइन कहते हैं, ये ड्रॉ करना। अब आप देखें कि ये इसने पता कर लिया कि 0.3 की कंडीशन ये आती है, ड्राई बल्ब टेम्परेचर 26.2 और वेट बल्ब टेम्परेचर वो साइक्रोमेट्रिक चार्ट से आप पढ़ लेंगे। अभी प्रॉब्लम जो है ना खत्म होने से पहले जो है ना हम उसको एक और चीज बताएंगे। अच्छा, ये चीज हम चैप्टर 3 में पढ़ चुके हैं, मैंने यहाँ रिवाइज कर दी। मैंने ये बताया था कि यहाँ से एक एयर आई, एक एयर यहाँ से, ये 1 आउटडोर एयर है, ये 2 सॉरी 1 जो है इंडोर एयर है, 2 जो है आउटडोर एयर है, दोनों मिक्स होके 3 बनाते हैं। तो उसका साइक्रोमेट्रिक चार्ट में 1 पॉइंट इधर है, 2 इधर है, 3 इधर है, और इसके फार्मूले बताए थे जो यहाँ। तो ये मैंने आसानी के लिए यहाँ रिवाइज कर दिया है ताकि आप इसको समझ जाए। उसके बाद चैप्टर 5 में ये फॉर्मूला आता है कि इसकी मदद से आप अब इस फॉर्मूले की मदद से आप HI कैलकुलेट कर सकते हैं कि लीविंग कॉइल कंडीशन क्या है। इंटरिंग कॉइल कंडीशन आपने डिफाइन कर ली, ऊपर मालूम कर ली। लीविंग कॉइल कंडीशन इस फॉर्मूले से आएंगी कि आपके पास ये फॉर्मूला है चैप्टर 5 में, QS/QS + QL = CP TC - TI, और यानी कि C जो है रूम कंडीशन है, I जो है लिविंग कंडीशन। C जो है रूम कंडीशन है, I लिविंग कंडीशन है। आप अगेन प्रोसेस लाइन पे जाएं तो आप देख रहे हैं कि प्रोसेस लाइन जो है ना वो ये दी हुई, ये 1, ये I, ये 1। वहां जो C दिया हुआ वो एक्चुअली 1 है, और वहां जो I दिया हुआ एक्चुअली ये पॉइंट है। तो उसको यहाँ अप्लाई करेंगे तो एक्चुअली आप मालूम कर रहे हैं H1 - H आउट, यानी कि H लीविंग कॉइल, और इस तरीके से आपने ये मालूम कर लेना है HI। जब इस फॉर्मूले में HI निकाल लेंगे तो इसी तरह W जो है ना वो भी निकाल लेंगे। W भी इस फॉर्मूले में QS/CP। W क्या है, ये मास फ्लो रेट ऑफ एयर है। W इज नॉट ह्यूमिडिटी रेशियो, मास फ्लो रेट ऑफ एयर। QS ये पहले डिस्कस कर चुके हैं लास्ट लेक्चर में, और यानी कि इससे पहले जो लेक्चर हुआ था। अब जो है, हाँ जी, एक्सक्यूज मी, हाँ जी बोले सर। आपकी स्क्रीन नहीं शो हो रही है हमारे पास, ना कोई प्रॉब्लम शो हो रहा है ना कुछ और हमारे पास। वो आपका ये भाई कब से शो नहीं हो रहा? आप अभी आपने अभी बता रहे हैं कि मैंने लेक्चर खत्म कर लिया। थैंक यू वेरी मच। मैंने कहा था उस वक्त बोलो अगर कोई मसला है तो। मुझे तो नहीं पता, मुझे तो नजर आ रहा है। अब दिखाई नजर आ रहा है? ये सर शो हो रहा है अभी तो। हाँ, तो आपने 15 मिनट जाया कर दिए। ये शुरू से नजर नहीं आ रहा था या अभी नहीं आया? तो ये 4-5 मिनट। हाँ, तो 4-5 मिनट आपने जाया कर दिया। मैं बोले जा रहा हूँ कि भाई तो ऐसे अंधा जो है ना किसी हवा में बातें कर रहे हैं। तो आपको बताना चाहिए, मेरी आंखें बने आप बताएं कि सर हमें नजर नहीं आ रहा। आप जरा शेयर करें, तो शेयर स्क्रीन खत्म हो गई थी शायद ऑटोमेटिक किसी गलती की वजह से। तो अब तक तो आ रहा था ना, सिर्फ आखिरी 2-3 मिनट नहीं आया या पूरे 15 मिनट नहीं आया? हेलो सर शो हो रहा था
एक थोड़ा टाइम हाँ चलो अभी शुक्र है शो कि हो रहा है सर। हाँ तो उसी वक्त शोर नहीं मचाना सर, चाहिए, कोई उसी वक्त सर वो माइक। नेट का कोई इशू इसी अच्छा वजह से ना। अच्छा, नेट पे आपके यहाँ हुआ होगा, मेरा तो चल रहा है, तो किसी एक के हुआ होगा, नेट डिस्कनेक्ट हो गया होगा, फिर उसकी वजह से शेयरिंग, ऐसे ही है जी या सर। फिर मेरा भी सब कुछ ऑन नजर आ रहा है, लेकिन पीछे से नेट जो है ना बाजू का आंखें मारता है। अच्छा अब जो है, तो मैं फिर थोड़ा पीछे चले जाता हूँ। मैंने ये बताया था कि भाई ये जो है, हाँ ये जो है ना मैंने पहले पढ़ा चुका हूँ चैप्टर 3 में कि मिक्सिंग कंडीशन कैसे बनती है। अब यहाँ उसका एप्लीकेशन, इस प्रॉब्लम ये मैंने रिवाइज किया। आपको ये नहीं करना, इस प्रॉब्लम के सोल्यूशन में ये नहीं, रिवीजन नहीं करना, आपको डायरेक्ट फार्मूले लगा के सोल्यूशन में जाना है। और सोल्यूशन जो है ना यहाँ दिया हुआ है, सोल्यूशन ये है, इसके ये इसका सोल्यूशन है, और यहाँ आके प्रॉब्लम खत्म हो जाता है। तो ये जो है मिक्सिंग पॉइंट की कंडीशन, हम सेंसिबल हीट रेशियो दी हुई है, लेटेंट दी हुई है QS, और QL की वैल्यू यहाँ रखेंगे 65 जो है QS है, और QL 8 है किलोवाट। HC हमने अभी मालूम की है, मिक्सिंग पॉइंट की सॉरी HC द रूम कंडीशन है, नॉट मिक्सिंग पॉइंट। HC इज H1, ये याद रखें। इस फार्मूले में HC ये चैप्टर 5 का है, लेकिन ये प्रॉब्लम में जो हमने जो 1 और 2 लिखा है वो पॉइंट 1 इज HC रूम कंडीशन, और HI जो है लिविंग कंडीशन है। तो ये हमने अभी मालूम की ऊपर कि कैसे मालूम की जाती है। ये जब मालूम हो गया तो इस फॉर्मूले से मास फ्लो रेट मालूम हो गया। तो मास फ्लो रेट का एयर, अब मास फ्लो रेट एयर इसलिए जरूरी है कि हमें टोटल कूलिंग कॉइल का लोड मालूम करना है। कूलिंग कॉइल का लोड क्या है? इनलेट कंडीशन पे एंथैल्पी HC माइनस HI मल्टीप्लाइड बाई मास फ्लो रेट ऑफ एयर। सो HC माइनस HI ये तो हो जाएगा किलो जूल्स पर केजी, मल्टीप्लाइड बाई केजी पर सेकेंड, तो ये हो जाएगा किलो जूल्स पर सेकेंड टोटल, और 104.3 किलोवाट। ये हो गया कूलिंग कॉइल का लोड। जब आप कूलिंग कॉइल सिलेक्ट करेंगे तो यू विल फाइंड ऑन द बेसिस ऑफ दिस। तो दूसरी अच्छा प्रॉब्लम में एक और चीज जो पूछी गई थी, वो टेबल दिया हुआ था कि इस टेबल का यूज क्या है कि जो जिस ये मैन्युफैक्चरर आपको देता है, कैरियर कंपनी है, इसके अलावा ट्रेन कंपनी है, न्यूयॉर्क कंपनी है, और एक मिडिल ईस्ट में कंपनी है शारजा में, उसका नाम है SKM शारजा एंड कुवैत मैन्युफैक्चरिंग। ये लोग कोयले बनाते हैं। पाकिस्तान में भी कोयल मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री लाहौर में खुल गई है विद द हेल्प ऑफ, मेरे ख्याल में मित्सुबिशी वालों ने बनाई है। और वो जो है उस वहां जब कोयल सिलेक्ट करने जाएंगे तो ये डेटा आपको मिलेगा। चिल्ड वाटर है इसमें, और उसमें इनलेट कंडीशन अगर 4 हो तो ड्राई बल्ब टेम्परेचर और एयर लिविंग टेम्परेचर ये होगा, एयर लिविंग टेम्परेचर। तो ये अगर चिल्ड वाटर का टेम्परेचर ये होगा तो एयर लिविंग ये होगा। तो अप्रोक्सीमेटली आप देख रहे हैं कि 11 से लेकर 13 तक। तो आपको अगर ये टेम्परेचर मालूम ना भी हो तो अप्रोक्सीमेटली 13-14 डिग्री ड्राई बल्ब टेम्परेचर आप लिविंग कॉइल, यानी ये इस पॉइंट को मालूम करने के लिए लिविंग कॉइल कंडीशन मालूम होना जरूरी है। वो आप देख रहे हैं कि यहाँ ये 12 है, ये 24 है, इनके बीच में जो है ना ये 18 होगा, ये 12 के करीब ही जो है ये 13 पॉइंट, 13 डिग्री या 14 डिग्री पे आप इसको वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे ऊपर। ये लाइन आप ड्रॉ कर चुके हैं लोड रेशियो लाइन की वजह से, QS अपॉन Q टोटल। तो ये साइक्रोमीटर से ग्राफिकली ज्योमेट्रिकली आपको हाथ से टूल लेकर रूलर और सेट स्क्वायर ट्राइंगल्स वगैरह लेकर आपको ये लाइन ड्रॉ करनी है अशरे चार्ट की। और अशरे चार्ट का हार्ड कॉपी प्रिंट आपके पास होना चाहिए, उसके ऊपर पेंसिल से ये ड्रॉ होगा, तभी आपको ये लाइन मिलेगी। जब ये लाइन मिल जाएगी तो यहाँ से 13 डिग्री से अब आप जाएंगे उसी चार्ट के ऊपर, तो ये पॉइंट मिल जाएगा। इस पॉइंट से आप यहाँ एंथैल्पी उसकी पढ़ लेंगे H, और यहाँ इसकी एंथैल्पी आप इधर पढ़ लेंगे। तो दिस इज हाउ यू कैन सॉल्व दिस प्रॉब्लम, जो आगे जाकर यहां जाकर एंड पे जाकर आपको इस फार्मूले में लगाना है। ये इधर ये आप देख रहे हैं इसमें फार्मूला है, ये जो है ये QS QL आपको दिया हुआ है, HC माइनस HI, दिस इज HC, HC इज एक्चुअली H1, और ये है HI जो कि अभी आपने ऊपर हमने आपको पॉइंट बताया है कि जो 13 डिग्री 14 डिग्री का वो जो ना लोड रेशियो लाइन को इंटरसेक्ट करेगा, उसकी एंथैल्पी आपने चार्ट में से पढ़ेंगे, ये चार्ट में से मिलेगा। सो इस तरह आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा। अब कमेंट्स में मैंने लिखा है कि डिफरेंस बिटवीन 104.3 and room load of 73 kilowatt is attributable to the cooling load of outdoor ventilation air। तो आप देख रहे हैं कि 73 तो कूलिंग 73 तो रूम की कंडीशन है, रूम का लोड है।
रूम का लोड, रूम एयर रीसर्कुलेट होती है, तो जो वो 73 किलोवाट बनती है जो हमने ऊपर कैलकुलेट किया था विदाउट आउटडोर एयर। आउटडोर एयर की वजह से वो उसमें एंथैल्पी ऐड हो गई, लेटेंट और सेंसिबल लोड ऐड हो गया, उसकी वजह से टोटल लोड बन गया 104.3। तो वेंटिलेशन का देखो इतना असर होता है, 73 और 104 में कितना फर्क है, ये है तकरीबन 30 किलो जूल का। तो जब ये 30 किलो जूल का फर्क है तो 30 किलो वाट ये अच्छी खासा लोड होता है। तो इसका पेनल्टी आपको देनी पड़ेगी कूलिंग लोड की, इसकी वजह से बिजली का बिल आपका ज्यादा आएगा, इसकी वजह से आपको कूलिंग कॉइल बड़ी सेलेक्ट करनी पड़ेगी, ज्यादा महंगी कूलिंग कॉइल आएगी। तो ये वो चीज है जो कंट्रैक्टर चोरी करता है, कंट्रैक्टर फ्रॉड करता है। वो क्या करता है, ये इसका लोड 73 शो करेगा, 104 शो नहीं करेगा, कहेगा जी ये फलां ठेकेदार आपको धोखा दे रहा है, 73 किलोवाट का एसी लगेगा, 104 फ्री लगेगा और इससे आपके 5 लाख रुपए 10 लाख रुपए बच जाएंगे, ये आपको लूट रहा है, लिहाजा आप ठेका मुझे दे। और वो दरअसल वो उसको लूट रहा है, वो ठेका उसको ले जाएगा, फिर चला भी दिखा देगा, दरवाजे खिड़कियां और वेंटिलेशन एयर सारी बंद करके चला के दिखा देगा, कूलिंग भी होगी, लेकिन अंदर लोग घुट के मरने होंगे ऑक्सीजन ना होने की वजह से। लॉन्ग टर्म में उनको टीबी बीमारी लग जाएगी और वो पैसों की खातिर इतने सारे लोगों के साथ फ्रॉड करके चला जाएगा। इंजीनियर का ये काम नहीं है, आपको मॉरल एथिक्स इसलिए पढ़ाया। आपने देखा कि ओबी सिस्टम के मुताबिक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड बनाया कि भाई इंजीनियर वो एथिक्स का भी प्रोफेशनल है। जिस तरह डॉक्टर को कहा जाता है कि वो मरीज का ख्याल रखे चाहे कुछ भी हो जाए, या आपका कैरियर भी चला जाए, आपको नौकरी से निकाल दिया, आपको मरीज को नुकसान नहीं पहुंचाना, आपको पैसे की खातिर। इसी तरह इंजीनियर को भी पैसे की खातिर या अपनी नौकरी बचाने की खातिर आप कस्टमर को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। ये मॉरल यानी अखलाकी जिम्मेदारी आपकी, प्रोफेशनल यानी पेशा वाराना अखलाकी जिम्मेदारी है। तो उसकी ये कैरेक्टर अगर आप में नहीं है तो यू शुड नॉट बी इंजीनियर। आपकी डिग्री इनवैलिड है अगर आप में मॉरल कैरेक्टर नहीं है, मॉरली स्ट्रांग नहीं है और अपने बात पे डट नहीं जाते हक की खातिर, तो आप इंजीनियर नहीं है। तो आप इंजीनियर नहीं है, आप डॉक्टर नहीं बन सकते, इंजीनियर नहीं बन सकते। तो 73 की बजाय 104 का लोड आप बताएंगे, क्योंकि ये सही तरीका है, क्योंकि आउटडोर एयर इंसान की सेहत के लिए जरूरी है। उसमें सारे जितने भी 25-30 साल तक जितने भी लोग उसको इस्तेमाल करेंगे वो बीमार होंगे, और उन सबकी बीमारी आपको अल्लाह के सामने जवाब देना होगा कि आपकी बेईमानी की वजह से हो। तो और जरिए खुदा हाफिज़, अभी टाइम खत्म होने वाला है, तो आज का लेक्चर खत्म। ये चीजें मैं आपको अपलोड कर दूंगा इंशाल्लाह, ठीक है। आपको ये प्रॉब्लम करने होंगे, 3 फाइलें मैं आपको दूंगा और उसके साथ टेबल्स की 8 फाइलें, प्रॉपर्टी टेबल्स की 8 फाइलें। अभी टाइम होता तो मैं वो दिखा देता, लेकिन आप खुद ही देख लीजिएगा, मैं आपको अपलोड कर दूंगा, तो उसका लिंक अपलोड कर दूंगा और आप वहां जाकर डाउनलोड करके टेबल्स को डाउनलोड करके और प्रॉब्लम्स को सबको रेफरेंस मटेरियल को डाउनलोड करके अपने कंप्यूटर में संभाल कर रखें। यह आपको मुश्किल वक्त में काम आएगा, इम्तिहान के वक्त काम आएगा, होमवर्क करते वक्त काम आएगा, जब इंटरनेट हो सकता है टेम्पररी कट ऑफ हो, बिजली ना हो या आपका पैकेज खत्म हो गया हो। तो थैंक यू वेरी मच।